एबे पाणीपाग को नहीं आसिला गोटे बड़ अपडेट न्यूज। ओडिशा को बात्या भय राज्य में लघुचाप प्रभाव में किछि स्थान में वर्षा लगी रही है। आग को बड़ विपद आसुछि। जदि पाणीपाग संस्थार आकलन ठीक हुए पंचुक बेलू एक बड़ बात्या आसीपारे। यह उत्तर तमिलनाडु एवं ओडिशा भितर माड़ हेबा नहीं आकलन करा जाउछि। संभाव्य लघुचाप जनित प्रबल वर्षा को आखि आगे रखी स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर एसआरसी कार्यालय पक्षरु समस्त जिलापाल को सतर्क सूचना जारी कर जाइछि। विशेषकर गंजाम, गजपति, कंधमाल, रायगड़ा, पुरी, नयागढ़, खोर्धा, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा प्रबल वर्षा पर सतर्कता पदक्षेप नेबा को निर्देश दिया जाइछि। थाईलैंड उपकूल में एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछि जहाँ धीरे धीरे यह दक्षिण अंडमान सागर आड़ को मुहाउछि। संभाव्य लघुचाप घनीभूत होई अवपात रे परिणत होई गभीर अवपात रूप नेब। एपरिकी बड़ गोटाई यह बड़ बात्यारे परिणत होई पारे जहाँ पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को मुहाई उत्तर तमिलनाडु एवं ओडिशा भितर स्थलभाग छुईबार संभावना रही। एबेठारु ए संपर्क में आकलन करिहेब नाही। अवपात रूप नेबा परे चित्र स्पष्ट होगा। तेबे आपणको जिल्ला रे वर्षा हेउछि कि नाही कमेंट माध्यम रे जणेबाकू अनुरोध। पाणीपाग जनित अधिक अपडेट पई आम चैनल को सब्सक्राइब करिया पई जमारे भूलिबेनी। धन्यवाद। जय जगन्नाथ।